गाइस जस्ट व्हाट्सअप एंड आज हम बना रहे हैं साउथ इंडियंस नारियल की चटनी। उसके लिए हमने इंग्रेडिएंट्स में लिया है 50 ग्राम ऑफ कोकोनट्स, मैंने फ्रेश कोकोनट लिया है, इसके छिलके के साथ ही लिया है। अब हम इसमें डालेंगे फुटाना, वो मैंने एक मुट्ठी लिया है 50 ग्राम में, और इसके अंदर हम डालेंगे 1 2 3 4 5 6 7 ऑफ ग्रीन चिलीज, ये छोटी वाली ग्रीन चिली जो थोड़ी स्पाइसेस होती हैं वो डालने वाले हैं, आई थिंक 6। और हम डालेंगे 4 to 5 लीव्स, इसमें हम कड़ी पत्ता भी डालेंगे, और थोड़ी सी हम डालने वाले हैं कड़ी पत्ता भी डालते हैं, थोड़ी सी इमली, एक लिटिल बिट सब इमली डालेंगे, और थोड़ा सा पेस्ट सॉल्ट, और थोड़ा सा पहले इसको ग्राइंड करेंगे, फिर थोड़ा सा पानी डाल के भी इसको ग्राइंड करेंगे। और अब हम डालने वाले हैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, इसके कलर को थोड़ा इन्हांस करने की। तो अब हम इतना सा हरा धनिया डाल रहे हैं जिसके अंदर इससे थोड़ा सा इसका कलर आ जाए, कलर के लिए सिर्फ हम हरा धनिया डाल रहे हैं। हम इस सबको ग्राइंड करने वाले हैं, ये देखो क्या अच्छे अच्छे से ग्राइंड हो गई एक बार में, और अब हम इसे अच्छे से ग्राइंड करने वाले हैं एक बार में पूरा सब नीचे लेके, फिर हाफ ग्लास पानी डालेंगे। हमारी चटनी ऑलमोस्ट पिस चुकी है, अब हम इस चटनी के अंदर टेस्ट करेंगे नमक, थोड़ा सा नमक डालना है, मिर्च मिर्ची भी अच्छी है और खटास भी अच्छी है। ये चटनी देखिए पीसने के बाद ऐसी हो गई है ना, आपको जैसी चाहिए थोड़ी गाढ़ी पतली, वैसे मेरे को इतनी नॉर्मल थिक चाहिए। ली है मैंने कड़ी पत्ते लिए हैं और राई और ये हींग और ऑयल, 2 टेबल स्पून ऑफ ऑयल लिए, राई और थोड़ा सा हींग और ये कड़ी पत्ते, ये अच्छे से क्रैकर हो रहे हैं जब तक ये ज़ीरा ये जो रहा है, हाँ फ्राई जो अंदर डाली वो अच्छे से क्रैकर ना हो, ऐसे क्रैकर होने लग गए। अभी इसे देख के इस चटनी के अंदर डाल दें, अब इस चटनी को हम अच्छे से मिलाएंगे, ये चटनी अच्छी से पक जाएगी क्योंकि इतना अच्छा गर्म से किया हुआ है ना, तो उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। आपने हींग भी डाला है तो हींग से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा, और आपको हैवी हैवी मिलने लगेगा हर चीज़ में, अगर थोड़ा हैवी लगे ना तो आप हींग डाला करें जिससे आपको टेस्ट भी अच्छा आएगा और चीज़ भी अच्छी। और ये देखिए ये हमारी चटनी इज़ ऑलमोस्ट रेडी, ये साउथ इंडियन चटनी है, बेसिक साउथ इंडियन में जो बनती है वो वाली।